चलो चलो चल रहे रिंग पे रिंग। तो ये देखो भाई कुछ इस टाइप का सीन है, आप लोग देख सकते हो काफ़ी लोग आए हुए हैं, कुछ कुछ उस साइड पे हैं और कुछ कुछ उस साइड पे हैं। और यहाँ पे फल वल अच्छे से लगा पड़ा हुआ है। बाकी आप लोग ज़रूर से बताना आप लोगों को कैसा लग रहा है, ठीक है। और अब आप लोग का फीडबैक भी ज़रूर से देना, मैं आप लोग को ज़रूर रिप्लाई करूँगा। और क्या ही बता सकते हैं। तो यहाँ पर देखो भाई पहाड़ से हल्क निकला पड़ा हुआ है, एक बार अच्छे से देख लो।